और उस दिन में हम देखे कि लगभग हमको लगता है कि 50% से ऊपर नमाज़। स्वागत है आपका एक और ब्लॉग्स में। तो गाइज मैं भी हूँ कोडरमा में और सुबह 3 बज रहा है और सामने में रेलवे स्टेशन है। तो मैं जा रहा हूँ आप लोग को दिखाने के रेलवे स्टेशन और आप लोगों के लिए बहुत ही ब्लॉग इंटरेस्टिंग। अगर आप लोग कोडरमा में आते हैं तो आराम से आकर ट्रेन पकड़ सकते हैं और बहुत जगह जा भी सकते हैं। तो मैं पहली बार आया हूँ तो मुझे उतना से मालूम नहीं है। मैं फिर आप लोग दिखाता हूँ। सुबह 3 बज रहा है और 3 बजे बहुत ही मस्त व्यू रहेगा। आप लोगों को दिखाते हैं। यहाँ पर रेलवे स्टेशन है, सामने पर है। तो चलते हैं यहाँ पर और आप लोग दिखाते हैं वहाँ पर। और इधर देखिए सब दोस्तों है, अमन है, उधर रिशु और उधर सत्यम भी है, VIP है पूरा लम। तो वहाँ चलते हैं और आप लोग दिखाते हैं। सबसे पहले तो लगभग हम पहुँच ही चुके हैं। तो आप दिखाते हैं बैकग्राउंड करके। मैं फाइनली पहुँच चुका हूँ रेलवे स्टेशन और आप लोगों को दिखाता पीछे देखिए कितना मस्त व्यू उधर। तो वहाँ चलता हूँ, आप लोग आज दिखाता हूँ। बहुत ही मस्त और इंटरेस्टिंग मुझे रहेगा। आप लोग ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहेगा और यह ब्लॉग आप लोगों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। चलिए मैं चलता हूँ। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ अंदर और मैं जा रहा हूँ ऊपर और ऊपर से दिखाता हूँ आप लोगों को। बहुत मस्त व्यू रहेगा। तो चलिए मैं चलता हूँ ऊपर। तो गाइस यहाँ का व्यू बहुत मस्त है और आप देख सकते हैं कितना मस्त व्यू है। और इधर भी देखिए मस्त व्यू है। तो ट्रेन आ रही है और जा भी रही है तो पैसेंजर भी चढ़ भी रहे हैं। तो बहुत मस्त व्यू यहाँ पर है। और अगर आप लोग आते हैं आराम से जहानाबाद से पटना, कोडरमा से पटना जा सकते हैं आराम से और दिल्ली वगैरह भी जा सकते हैं। तो बहुत मस्त व्यू यहाँ पर है। जैसे चारों ओर बहुत ही मस्त व्यू है। तो गाइज फाइनली हम लोग स्टेशन वगैरह घूम लिए हैं और अब जा रहे हैं सीधे धर्मशाला क्योंकि वहाँ पर शादी हो रहा होगा। तो आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं और आशा करते हैं कि आप लोगों का ब्लॉग पसंद आएगा। और देखिए लड़का पीछे हो रहा है, लफा ऐसे आ रहा है, देखिए उसको। और यहाँ पर देखिए आगे में है। तो चलिए आज के वीडियो पर एंड करते हैं और आशा करते हैं आप लोगों का वीडियो पसंद आएगा। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा
और अगर आप सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद।